تاخذ هذا بونس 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 سبريت سبريت وان شاء الله اخذ سبزي ربي اي او تاخذ سوزلان تمہیں تھوڑا بہت چلان مطلب اکراس دراؤنڈ سے ساری سیکٹر جیسے کیپٹل گوڈس ہے فارما ہے سن فارما ہاں میں بھول گیا بٹ اوپو سرکٹ سے کیا ہوگا وہ تو ایک زمانے میں بہت بزنگ ہوتا تھا جی میں یہاں ہاں سوس آرتر ہوں اپنے آئی پی آم ہوں تو تو ترین ہاتھ رہا پہ کوڈ میں سپاتا ہے اس کے بعد میں ٹریننگ میں نکالا تھا اس کو تو پھر تو اچھی بات ہے بالکل ابھی جیسے میں اس کو ونش کو اس کو روہت کو اتنا کیوں موٹیویٹ کر رہا ہوں فلی چینل پہ ایک فلی چینل بیکاز اف یو ڈونٹ ہیو یور اون سوشل میڈیا پلیٹ فارم آپ کی وائس کون بنے گا رائٹ سر دے یو نیڈ دیم سملرلی اسٹاک مارکیٹ میں آپ کا اپنا ہونا چاہیے سارا ای کوشور بائی کوشور کا جو میرا فنڈا ہے وہ ہونا چاہیے بالکل بالکل سر سلولی اینڈ سٹیڈیلی سر بالکل ہم لوگ ان چیزوں پہ فوکس سٹارٹ کیا ہے تو بالکل ٹائم کے ساتھ اب میں میں ایک اور چیز بتاتا ہوں بیکاز اس سے ون شروع کر لے گا جیسے ابھی سر نے اپنا انٹروڈکشن کشیر پوائنٹ دیا نا میں کہ یم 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 شیئر ناؤ دس کین بیکم اے ویری گڈ ریل اور دس کین بیکم اے ویری گڈ یور شارٹس اف یوٹیوب رائٹ تو سر میں ایک میں نے ابھی سٹارٹ کر دیا اس کا ویڈیو تو میں ایک کام اس میں کر سکتا ہوں کہ یہ نا میں سب میلز پہ بھی شیئر کر دوں گا تو ایونچولی کیا ہے جس کا جس کا پارٹ آئے گا وہ کٹ کر کے اس پہ بھی اپنا ریل یا اسپیسیفک وہ ہم ڈال سکتے ہیں یس وہی میں کہہ رہا ہوں وہی میں کہہ رہا ہوں رائٹ رائٹ ارے یہ یوٹیوبر بھائی ایسے ہی کرتے ہیں یہ ایسے ہی کرتے ہیں ان تمہیں کیا لگتا ہے کہ دن بھر بناتے رہتے ہیں نہیں ان کا ایک لمبا ویڈیو ہوتا ہے وہ اپنا مائنڈ اس میں لگاتے ہیں کہ بھائی جیسے سر کا کوشر پوائنٹ ون کی میم کم کم شیئر تھی اس کی اپنی وہ ہے یار یہ انسٹا پہ بہت چلے گا آپ صحیح بول رہے ہو آپ ان چیزوں کو ہم تھوڑا وہ کریں گے دیکھو کیا ہوتا ہے نا یہ سر آپ کا بیسکلی مائنڈ سیٹ از دا مارکیٹنگ مائنڈ سیٹ از ویری گڈ تو اس طریقے کی ٹپس بھی ہمیں آنی چاہیے اٹس امپورٹنٹ ایکچولی اگر آپ بتاؤ یہ کریں گے ہم ایکچولی یہ مارکیٹ بھی کرے گا چینل کو بھی مارکیٹ کرے گا اور ایکچولی ہم لوگوں کا اسی پہ ارے اسی پہ تو نے آپٹریٹ آپٹریٹ کا لوگو لگانا ہے نیچے اپنا لنک دینا ہے کہ بھائی اگر آپ کو چاہیے یہ کریو اونلی اینڈ اونلی یو ول ہیو ٹو آسک پیپل کہ دے ڈونٹ ہیو اینی آبجیکشن لائک I don't have objection because you can photo bhi kharan to meri awaaz kahin bhi use kar lo so yes sir I am very sure ki sir ko bhi koi objection nahi hogi but this is that is the only requirement baki aapka channel khud hi grow karega nahi nahi bilkul sir wo to baat aapki sahi hai aur eventually shuru hota bhi hai aisa kuch nahi hai dekho humne do teen baar kiye hain to log connect ho rahe hain to it's very good aur bahut acche session ja rahe hain isliye aaj ka session bhi bahut im wo nahi tha but hum logon ne kiya just because ek streak chalti rahe ہم لوگ ڈسکشن کرنے والے ہیں وہ مینلی رہے گا کہ ابھی جو مارکیٹ میں سینیریو چل رہا ہے جو اسپیسیفکلی ہم دیکھ رہے ہیں ابھی انڈین مارکیٹ اراؤنڈ اپنے آل ٹائم ہائی پہ ہے
तो ये टाइम पे हम सबसे इम्पोर्टेंट डिस्कशन यही करेंगे। तो जितेंद्र सर, हमने लास्ट 2 टाइम से भी हम थोड़ा इसी चीज को डिस्कस कर रहे हैं, आज हम फिर से डिस्कस करेंगे क्योंकि आज अपने हैं पॉडकास्ट इस पे। तो हमारा डिस्कशन का मेन पॉइंट यही होगा कि इस टाइम पे क्या-क्या प्रिकॉशंस भी जरूरी है और हमें किस तरीके से मार्केट को अभी हैंडल करना चाहिए। तो जिस तरीके के अभी हम सिनेरियो स्पेसिफिकली देख रहे हैं, जैसे स्मॉल कैप या मिड कैप बहुत ही ज्यादा ऑलरेडी चल चुके हैं, तो हमें पोर्टफोलियो को मैनेज किस तरीके से करना है, पोर्टफोलियो एलोकेशन किस तरीके से होना चाहिए। अगर हमारे पास 100 रुपीज है तो उस 100 रुपीज में से एलोकेशन कितना किस जगह पे होना चाहिए। अगर हमें लग रहा है कि हमें स्मॉल कैप रिटर्न्स अच्छे दे रहे हैं, बट हमें ये नहीं करना है कि 95% ही स्मॉल कैप डालना है और 5% लार्ज कैप डालना है, तो उसी स्पेसिफिकली हम इस डिस्कशन को पूरा लेके चलेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंटली हम एक चीज पे सबसे ज्यादा फोकस करेंगे, दैट वुड बी CAGR। कि CAGR जो हमारा, अगर हम लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से रिटर्न्स देख रहे हैं, तो अगर हम 15-18% का भी CAGR फ्रॉम 5 ईयर्स पॉइंट ऑफ व्यू या 8 ईयर पॉइंट ऑफ व्यू से ला रहे हैं, तो वो बहुत ही ज्यादा है। इनफैक्ट मैं ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से भी बात करूंगा कि हम लोग प्रोफेशनली जो है वो हम ट्रेड ही करते हैं, ऑप्शन सेलिंग की हमारी स्ट्रेटजीज होती हैं, बट उसमें भी जो हम रिटर्न लाते हैं दैट इज नॉट कि मतलब को बहुत ज्यादा नहीं होते, दैट इज अराउंड 20-22% पर एनम, दैट इज नॉट पर मंथ। और दैट थिंग जो भी हम लोग यूट्यूब पे देखते हैं वो दिखाते हैं कि एक स्ट्राइक चढ़ रही है और उस पे, क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट सबसे इम्पोर्टेंट है। और अगर जो लोग नए हैं मार्केट्स में, उनको ट्रेड करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, माइंडसेट अपना क्लियर रखिए। इन्वेस्टिंग से भी हम बहुत ज्यादा अच्छे रिटर्न्स ला सकते हैं। तो आज हमारा यही फोकस रहेगा, हम देखेंगे कौन कौन से स्पेसिफिक स्टॉक्स ने, जो हम 15-18% की बात करते हैं लार्ज कैप में, निफ्टी 50 के स्टॉक्स में जो कि इंडिया की टॉप 50 कंपनीज है, उसमें किस किस ने 15 से ज्यादा CAGR लाया है और लॉन्ग टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से कैसा बिहेव किया है, उसी पे हम लोगों का पूरा डिस्कशन रहेगा। और आप लोग भी बीच में कभी भी जो भी आपको लगे, प्लीज आप इन्वॉल्व होना, क्वेश्चनिंग करना, ताकि हम इस सेशन को बहुत ही अच्छा बना सके और ताकि बहुत नॉलेजेबल हो सके, ये जो भी हम बाद में जो हम अपलोड करेंगे देखने वालों को भी बहुत अच्छा लगे। तो बेसिकली मैं फिर से स्टार्ट करता हूँ, ये पंपोस ग्रुप के लिए मैंने स्पेसिफिकली, अगर लोगों को ये चीज अच्छी लगे तो बेसिकली मैं एज इन हम लोगों का डेटा एनालिसिस जो भी होता है ना, मैं सारा पाइथन पे ही करता हूँ, तो ये बेसिकली उस पॉइंट से, अभी हमने इसको पूरा क्लियर सॉफ्टवेयर फॉर्म में नहीं लाया, ये सारी स्ट्रेटेजी जो भी मैंने डेवलप खुद ही की है, तो ये देखने के पॉइंट ऑफ व्यू से मे भी इतना अच्छा ना लगे, बट नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इसमें से बहुत कुछ एक्सट्रैक्ट करने को मिलेगा। तो फर्स्ट ऑफ पाइथन ठीक है, अगर अगर हमें कोई होगी तो तू अपने मिनिमाइज करके स्क्रीन में रख लिया, बट आई थिंक आई एम ओके विद पाइथन। राइट, क्योंकि बेसिकली मैंने इसमें किया क्या कि सिंपली ऊपर ऊपर से सारा डिफाइन किया कि मैं कर क्या रहा हूँ। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं इसमें कि इंडियन मार्केट्स का डेटा एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं अभी, तो सबसे पहले मैं निफ्टी 50 का ही डेटा एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ। अगर आपकी आगे कोई इच्छा हो कि भाई मेरे को ये स्पेसिफिक स्टॉक की, आज आज हम कम ही लोग हैं, तो अगर आपका जो भी इच्छा हो कि हम उस चीज को भी आगे आगे एनालाइज कर सकते हैं, तो हम पहले निफ्टी 50 के डेटा को एनालाइज करेंगे, ठीक है। तो ये सारे का सारा डेटा निकाल देगा निफ्टी 50 का, तो मेन हमारा इसमें ये होगा कि लॉन्ग टर्म पॉइंट से इन्होंने स्टॉक्स ने परफॉर्म कैसा किया। फिर हम दूसरी वेबसाइट्स में जाके आपको ये भी CAGR रिटर्न इनके जिन जिन के ज्यादा होंगे वो भी दिखाएंगे कि 5 ईयर्स और 10 ईयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू में कितना अच्छा रिटर्न हो जाता। तो अभी ये डेटा एक्सट्रैक्ट हो रहा है, देन आप टाइम फ्रेम बता दीजिए, आपको जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं आपका टाइम फ्रेम क्या रहता है, किस टाइम फ्रेम का आप रिटर्न एनालिसिस चाहते हैं, तो हम वो भी डाल देते हैं एक बार। कोई भी आप में से सर एक डेट बता दीजिए, वो स्पेसिफिक डेट का ही हम एनालिसिस करेंगे। जब से आप इन्वेस्टिंग कर रहे हैं तो हम उस पॉइंट से ही सारे स्टॉक्स के रिटर्न्स निकालते हैं। 17 लगा लेते हैं, 17 ठीक है। ठीक है, से हम लेते हैं, ठीक है, 2017 से लेकर 24/03/10 अभी तक का ले लेते हैं, ठीक है, सारा डेट। डेटा को एक्सट्रैक्ट होने देते हैं।
ठीक है, डेटा एक्सट्रैक्ट हो गया। अब ये चीज जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो इन सब स्टॉक्स का सीरियल निकालेगा, तो उस टाइम फ्रेम से लेकर अब तक 23 से लेकर अब तक यानी अराउंड 7 साल हो गए, तो 7 साल में टाइटन का सीएजीआर रिटर्न वाज अराउंड 40%, टाटा कंज्यूमर्स का 38% था। तो सबसे ज्यादा जो था 50-50 में टाइटन का रिटर्न था, दैट वाज 40%, और बजाज फाइनेंस का भी 32% था, जो कि इस पॉइंट पे हम अभी देखें तो बजाज फाइनेंस ने बहुत ही अंडर परफॉर्म की है। जो अगर आप लोग एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि बजाज फाइनेंस इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में बहुत ही मतलब थोड़ा अंडर परफॉर्म कर रहा है, और आप देखोगे 15 से ज्यादा का रिटर्न बहुत सी कंपनीज ने की दिया है। इनफैक्ट अगर हम सिंपल कुछ भी एनालिसिस ना करके सिंपल एक निफ्टी 50 में ही अपना पैसा लगाते तो दैट वुड बी इक्विवेलेंट टू अराउंड 15.13%। तो 15.13% वहां पे भी आता, जो कि एक बहुत ही क्वालिटी रिटर्न है, जहां पे हमें कोई एनालिसिस नहीं करना, कुछ भी नहीं करना, सिंपल निफ्टी 50 के ETF में डालना है और वो 15% साल दर साल हमें देते जाएगा। कुछ स्पेसिफिक स्टॉक्स ने अंडर परफॉर्म भी किया है, जैसे कि हम यहाँ देखेंगे कोल इंडिया का रिटर्न जस्ट 6% था। हाउएवर यही टाइम फ्रेम की बात आती है, लास्ट 1 ईयर में कोल इंडिया ने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। ONGC 5% का रिटर्न है, बट स्टिल उसने भी लास्ट 1 ईयर में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। तो अब हम देख लेते हैं कि इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट रिटर्न, अगर हमने इसमें सिंपल 100 रुपीज या 1 लाख रुपीज लगाए होते तो टाइटन का रिटर्न एब्सोल्यूट टर्म्स में आज 1000% का होता है, यानी 1 लाख भी अगर हमने लगाए होते दैट वुड बी इक्विवेलेंट टू 10 लाख। ये 7 इयर्स के पर्सपेक्टिव से जो हमने ऊपर टाइम फ्रेम डाला था, और टाटा कंज्यूमर वुड बी अराउंड 921। तो एक तो सिंपल सी बात ये होती है कि कभी भी कोई भी जब पोर्टफोलियो बनाता है वो किसी सिंगल स्टॉक में नहीं डालता, वो डाइवर्सिफाई करता है 5, 10, 20 जितने भी। तो नीचे जो हम लोगों ने आगे कोड बनाया उसमें ये सब भी है कि हम लोगों को अगर डाइवर्सिफाई करना है पोर्टफोलियो, या हमने कोई स्पेसिफिक रिसर्च करनी है कि अगर चलो हम लोगों ने इन स्पेसिफिक स्टॉक्स में पैसा लगाया होता तो उसका कैसा रिटर्न होता, और फोरकास्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी पास्ट डेटा का रिटर्न बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि अगर किसी स्टॉक ने पास्ट 20 इयर्स में अच्छी परफॉर्मेंस दी है तो हम यही सोच सकते हैं, फोरकास्ट कर सकते हैं कि वो आगे भी बहुत ही ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। बजाज फाइनेंस का भी रिटर्न इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट रिटर्न था, दैट वाज 638%। और मैं आपको एक और चीज इधर बताना चाहूंगा कि ये जो सारे रिटर्न्स हैं ये क्लोजिंग बेसिस पे है, और क्लोजिंग बेसिस पे जो भी रिटर्न होते हैं उनमें डिविडेंड जो होता है वो एडजस्ट नहीं होता। तो दो तरीके के रिटर्न आपको हमेशा देखने हैं, एक तो रिटर्न होता है नॉर्मल ऑन द बेसिस ऑफ क्लोजिंग। जब भी हम कोई रिटर्न देखते हैं, हम गूगल में सपोज हम रिटर्न सर्च कर रिलायंस का रिटर्न क्या है लास्ट 1 ईयर का, हम सिंपल डालते हैं कि रिलायंस शेयर प्राइस इधर आ जाएगा। तो हम अगर रिटर्न देखते हैं दैट इन द टर्म्स ऑफ 1 ईयर द रिटर्न, चार्ट नहीं दिखा रहा इसका, क्या दिक्कत हो गई, कोई बात नहीं। हाँ, तो 27% का रिटर्न दिखा रहा है हमें रिलायंस इंडस्ट्रीज का लास्ट 1 ईयर का, बट अगर हम एक्चुअल रिटर्न देखें इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट रिटर्न ये 27% से ज्यादा है। क्यों? क्योंकि इसमें ये डिविडेंड भी 0.3% का एडजस्ट होगा, और सबसे इम्पोर्टेंटली 0.3% के डिविडेंड के साथ अगर हम जो ये देख रहे हैं जो ये 12% का आई टाइम फ्रेम में, ये तब आया था जब रिलायंस जियो के शेयर्स मिले थे रिलायंस इंडस्ट्री के साथ। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का रिटर्न इन टर्म्स ऑफ एडजेसेंट रिटर्न्स अराउंड 33-34% आता है, वो भी हम यहां से निकाल सकते हैं स्पेसिफिकली जब हम कोड स्पेसिफिक देखेंगे कि हां एडजेसेंट रिटर्न कितना है। तो जब भी हम कोई भी रिटर्न देखते हैं चार्ट पे, गूगल चार्ट पे बेसिकली हम देखते हैं, तो वो हमें हमेशा एक क्लोजिंग बेसिस पे ही रिटर्न दिखाता है। लेकिन आपको अगर एक्चुअल एनालिसिस देखनी है तो एडजेसेंट क्लोज एक ऐसा फैक्टर है जहां से हमें एक्चुअल रिटर्न्स दिखाई देते हैं। तो एब्सोल्यूट रिटर्न्स में ये सारे रिटर्न्स जो हैं ये लास्ट 5 इयर्स के हैं, तो इन सब रिटर्न्स को हम डाल देते हैं अपने ग्रुप में शेयर करने के लिए। तो ये एब्सोल्यूट रिटर्न जस्ट ऑन क्लोजिंग बेसिस है, उसके बाद हम एडजेसेंट क्लोजिंग पे भी डाल देंगे चीज को। रोहित पंडिता जी ने अपना हैंड रेस किया, यस यार आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं बिल्कुल। सर आप स्क्रीन भी थोड़ा शेयर कर दो ना ताकि इजी अंडरस्टूड मिल जाए कि आप समझा क्या रहे हो, ओनली आप फेस दिखा रहे हो ना, आप स्क्रीन भी एक बार शेयर कर दो साथ में।
सो सॉरी यार, सॉरी वो स्क्रीन मैंने शेयर की नहीं थी, सो सॉरी यार, मैं एंटायर स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। वो स्क्रीन स्क्रीन शेयर कर रिपीट कर लेता हूँ, ठीक है रोहित, मैं एक बार फिर से स्क्रीन शेयर करके आपको बता, अभी स्क्रीन आ रही है मेरी, अभी आ रही है। राइट, तो बेसिकली राइट, तो इंडियन मार्केट्स का डेटा एक्सट्रैक्ट किया हमने सबसे पहले, ओके, तो ये हमने कोड रन किया, देन यहाँ से डेटा एनालिसिस हमें करनी थी, तो सर ने जो बोला था 2017 से आप डेटा डाल दीजिए, राइट, तो मैंने 2017 से लेकर 2024 का डेटा डाला, ओके, तो इधर से हमारे पास सारे का सारा डेटा आ चुका है, ये सारा डेटा हमारे पास आ चुका है निफ्टी 50 के स्टॉक्स का, एंड देन हम लोगों ने क्या किया, CAGR रिटर्न हमें देखा, तो हम सबसे इंपॉर्टेंटली मेन फोकस वही रहेगा कि इवेंचुअली हम लॉन्ग टर्म में CAGR रिटर्न कितना कर रहे हैं, ठीक है, तो वो टाइम फ्रेम वो सेम, ये जो टाइम फ्रेम हमने यहाँ पे डाला है 2017 से लेकर 2024 का, तो उस टाइम फ्रेम में CAGR रिटर्न ये सब निकले, आप देख सकते हैं टाइटन का 40% था, टाटा कंज्यूमर का 38% था, एंड अकॉर्डिंगली सारे निफ्टी 50 के स्टॉक्स का CAGR रिटर्न निकाल दिया, तो ये निफ्टी के सारे स्टॉक्स का लास्ट 7 ईयर का जो CAGR रिटर्न है, ये मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ, फिर एब्सोल्यूट रिटर्न्स भी डाल दूंगा, ओके, कंट्रोल सी, कुछ स्टॉक्स के आप देख रहे होगे यहाँ पे, CAGR में डिविडेंड इंक्लूडेड है, CAGR ये जो ये वाला है ना सर, जो हम निकाला है इस, ये ओनली क्लोजिंग बेसिस का है, तभी मैंने ये सेशन को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए पहले सिंपल निकाला, जो कि हम नॉर्मली गूगल फाइनेंस पे या किसी भी चार्ट पे जाके देखेंगे, पहले हम CAGR हमेशा क्या देखते हैं, बेसिक वाला ही देखते हैं, मतलब क्लोजिंग पे ही हम निकालते हैं, तो मैंने पहले क्लोजिंग पे सारी एनालिसिस की है, फिर डिफरेंस बताने के लिए कि क्लोजिंग एंड एडजेसेंट क्लोजिंग में कितना डिफरेंस हो जाता है, तो लॉन्ग टर्म, अच्छा अच्छा, एक चीज नोट करके रखना, बाहर में 5-6 गुड डिविडेंड पेइंग कंपनीज है PSUs को, लेट अस से उनका विद और विदाउट डिविडेंड के रिटर्न में कितना डिफरेंस है, सो दैट वी कैन गेट अ सेंसिंग कि अगर हम एक शेयर को 10 साल तक होल्ड करेंगे एंड वो नॉन डिविडेंड प्लेयर है, उससे में कितना फायदा होता है, तो वो एक डाटा पॉइंट निकल जाएगा। राइट सर, तो बहुत ही आपने सही बात की, तो हम वो डेटा पॉइंट को ना एडजेसेंट क्लोजिंग से ही डिफाइन करेंगे, यानी हमें कभी भी रिटर्न स्पेसिफिक जब हमें देखना होता है कि हमें रिलायंस को कंपेयर करना होता है कोल इंडिया से, ठीक है, तो लोगों का क्या रहता है कि नहीं कोल इंडिया तो मुझे 6-7% का रिटर्न देता है, मतलब इन टर्म्स ऑफ डिविडेंड, रिलायंस में कम आता है या किस कुछ और, तो उस पॉइंट से हमने एक स्पेसिफिकली ना एडजेसेंट क्लोजिंग पे सारा कुछ निकाला, यानी सब एक ही पेज पे आ जाते हैं, तब हमें वो डिफरेंस की जरूरत नहीं है कि रिलायंस ने ज्यादा दिया या किसने ज्यादा किया, तो वो एक पेज पे ही हमें सबके CAGR रिटर्न दिख जाएंगे, तो वो भी मैंने आगे कोड में किया, वो भी हम लोग डिफाइन करेंगे, तो ये मैंने क्लोजिंग पे और एडजेसेंट क्लोजिंग पर डिफाइन का एक सबसे इंपॉर्टेंट मकसद ये था कि हम हमेशा ना क्लोजिंग रिटर्न ही देखते हैं, जैसे कभी भी आपको कोई बोलेगा कि रिलायंस का 1 ईयर का रिटर्न क्या, हम यही देखेंगे कि इट वाज रिलायंस का 1 ईयर रिटर्न वाज अराउंड 27%, राइट, हम कभी भी ये नहीं देखेंगे कि ये स्पेसिफिक पॉइंट पे, जैसे यहाँ पे मैं बता रहा था, यहाँ पे 2000 जुलाई से लेकर जुलाई 24 में इसमें जियो फाइनेंस के शेयर भी मिले थे, बट नॉर्मल किसी को पता नहीं चलेगा, ये तो हमने रिसर्च करके हमें पता है कि एडजेसेंट क्लोज उसका ज्यादा है, तो बिल्कुल वो चीज पे भी हम जाएंगे, इक्विवेलेंट पार्ट पे जितना जिसका रिटर्न है वो दिखाते जाएंगे, तो ये रिटर्न था अराउंड टॉप निफ्टी 50 की कंपनीज का 7 इयर्स में, 40% CAGR तो बहुत ही ज्यादा है, टाटा स्टील का भी 21 क्लोजिंग बेसिस पे, इवेंचुअली ये एडजेसेंट क्लोजिंग पे तो और ज्यादा आएगा, और जब हम रिटर्न भी एब्सोल्यूट पे आते हैं तो ये 1000% के रिटर्न आते हैं टाइटन पे, टाटा कंज्यूमर पे, बजाज फाइनेंस पे, तो इनको भी मैं एक बार ग्रुप पे डाल देता हूँ एब्सोल्यूट रिटर्न को, अभी तो मैंने CAGR डाला था, उसके बाद एडजेसेंट क्लोजिंग का भी डाल देंगे, ये हमारा क्लोजिंग का है डेटा सारा, तो अब हम जो कर रहे हैं यहाँ पे जो थर्ड पार्ट आ गया CAGR बेस्ड ऑन एडजेसेंट क्लोजिंग, तो अब हम एडजेसेंट क्लोजिंग वाला डेटा देखेंगे, तो डेट हम पूरा सेम रखते हैं, डेट जो लास्ट हमने ली थी दैट वाज 2017-01-01, तो हम डिफरेंस देखेंगे कि कितना ज्यादा आता है, तो 2017 एक्चुअल रिटर्न हमें यहीं से पता चलेंगे कि क्या है,
तो ये हमने यहाँ पे कर दिया और हम एडजेसेंट क्लोजिंग पे अब रिटर्न देखेंगे। तो दैट ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, हम जो फाइनेंस में सीएजीआर रिटर्न निकालते हैं और उसमें भी सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि एडजेसेंट क्लोजिंग पे निकले जाए। तो उस पॉइंट से हम देखते हैं कि जैसे जो हम टॉप कंपनीज जो सी एच ये डिविडेंड देती है उनका रिटर्न अगर देखे, देखो यहाँ पे आईटीसी का रिटर्न आ रहा है 11.42% आ रहा है और सेम जब हमने बस क्लोजिंग के प्राइस पे निकाला था आईटीसी का रिटर्न तो वो रिटर्न 7% ही आ रहा था। तो ये जो 4% का रिटर्न है ये कहाँ से आया, ये 4% का रिटर्न वॉज जो ये आईटीसी का स्टॉक जो है डिविडेंड देता है जो उस स्पेसिफिक सो दैट मींस आईटीसी का एवरेज डिविडेंड फ्रॉम 2017 टू 2024 पर ईयर वाज 4% अराउंड 4% हां आप इसको दैट इज वेरी इंक्रीज है ना राइट right. और मतलब अगर हमें देखना है अभी हम क्या है ना कभी बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं सारे इन्वेस्टर्स की जब एक डिविडेंड पेइंग कंपनी को नॉन डिविडेंड पेइंग या लेस डिविडेंड पेइंग कंपनी से कंपेयर किया जाता है तो ये जो रिटर्न है ये आपको एक ही फुल फॉल पे जाता है कि मतलब आपको यहाँ पे कंपैरिजन सिंपली हो जाएगा। अगर टाइटन कम रिटर्न भी डिविडेंड देती थी बट स्टिल इन टर्म्स ऑफ सीएजीआर रिटर्न जहाँ डिविडेंड भी एडजस्ट हुआ है तो वो सबसे ज्यादा रिटर्न दिया है। यहाँ पे हमारे को ये क्लैरिटी होती है कि जो डिविडेंड देती भी है और नहीं भी देती उन सबको एक पेज पे लाके ही हमने सारे रिटर्न निकाले हैं। तो यहाँ पे तीन स्पेसिफिक स्टॉक्स के रिटर्न नहीं आ रहे, एक है HDFC, एक HDFC लाइफ है एंड SBI लाइफ के रिटर्न्स नहीं निकाल पाए डेटा क्योंकि 7 ईयर का हमने जो डेटा निकाला है ये स्पेसिफिक कंपनी 7 ईयर पहले लिस्ट नहीं हुई थी। बट HDFC का मैं बताना चाहूंगा HDFC एंड HDFC बैंक आपस में मर्ज हो गए हैं इसलिए अब वो डेटा एक्सट्रैक्ट नहीं कर पा रहे, वो तो HDFC के HDFC बैंक में ही हो जाता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारा रिटर्न है वो यही है, सबसे जो 7 ईयर्स का लास्ट है तो मैं इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ तो हम इसको एक बैरोमीटर मान सकते हैं कि हाँ इसी को हमें देखना है कि लास्ट 7 ईयर में कौन से स्पेसिफिक स्टॉक ने कितना रिटर्न दिया इन टर्म्स ऑफ CAGR जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है CAGR का रिटर्न। तो थोड़ा सा मैं CAGR रिटर्न पे भी आ जाते हैं, अगर हम देखें तो लास्ट राइट हम देखते हैं अगर रिवीज लैब मोर देन 18%, चलो हम 18% को लेते हैं राइट हम 18% का एक टैग लेते हैं कि चलो हम 18% से ज्यादा आउट परफॉर्मेंस भी बहुत सी कंपनीज ने दी है। तो हम सिंपल देखते हैं फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेटर को देखते हैं, अगर हम 7 ईयर के पॉइंट ऑफ व्यू से जस्ट 18% ही ला पा रहे हैं रिटर्न CAGR रिटर्न तो भी हम इन टर्म्स ऑफ कैपिटल कितना इंक्रीज कर सकते हैं। तो एक मिनट इसको जस्ट 1 मिनट ये आ गया था ठीक है तो हाँ ये आ गया था फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेटर देख लेता। तो सपोज इनिशियली हम और वो रिटर्न जो है दैट इज वेरी माइन्यूट रिटर्न है 18%। तो मुझे लगता है कि अगर हम मार्केट्स में अपना थोड़ा माइंडसेट क्लियर रखें और रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल ट्रेड्स हम डालते हैं ना लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से तो इतना रिटर्न पॉसिबल है। तो वो रिटर्न आ रहा है अराउंड मतलब 1 लाख वुड बी इक्विवेलेंट टू 3,18,000 और इवेंचुअली अगर हम थोड़े लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से देखते हैं 20 साल में वही चीज 1 लाख वुड बी इक्विवेलेंट टू 27 लाख। तो सबसे इम्पोर्टेंट वही है कि मार्केट सबसे बेसिक चीजों पे हमें फोकस करना है, बेसिक चीजें बस यही है कि हमें जो रिटर्न लाना है कंसिस्टेंसी पे देखना है कि क्या कैसे कैसे स्टॉक्स जो हैं जो हमें कंसिस्टेंटली रिटर्न देंगे। वॉलेटिलिटी कभी कभी जो मिड कैप और स्मॉल कैप में होता है स्पेसिफिकली जो छोटे स्टॉक होते हैं उनमें वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा होती है तो वो एक टाइम फ्रेम में हमें रिटर्न तो ज्यादा दे देते हैं बट कभी कभी वहीं से हमें
डिक्रीज भी आता है। तो मैंने एक बेसिकली इस पे एक आर्टिकल भी लिखा था, तो मैं थोड़ा थोड़ा लिखता हूँ, मैं तो मैं अपना बता देता हूँ आपको, मैं थोड़े से आंसर्स लिखता हूँ, अगर आप वो चेकआउट करना चाहोगे बीच बीच में उस पे भी आप जा सकते हो। बिल्कुल, वो भी ग्रुप में मैं डालूंगा। तो मैंने बहुत, मैंने आई थिंक 2017 से थोड़ा लिखना स्टार्ट किया था कोरा पे, तो अराउंड 847K कंटेंट व्यू आए हैं। तो लास्ट एक दो साल से मैंने थोड़ा कम हो गया लिखना, जस्ट बिकॉज थोड़ा बाकी चीजों पे भी वर्कलोड थोड़ा जा रहा है, बट हाँ इसको भी मैं थोड़ा फोकस करूंगा कि मैं इन चीजों पे भी थोड़ा फोकस कर सकूं। तो बेसिकली मैंने एक बेसिक सा बेसिक चीजें जो मेरे को मार्केट में कभी दिखती है ना, तो वो मैं उसको डाल लिखते जाता हूँ, मतलब किसी के लिए नहीं अपने लिए भी लिखता हूँ कि चलो हाँ मैंने ये चीजें करते गया मैं। तो मैंने एक बेसिकली इसके लिए बिटकॉइन का देखते हैं हम, जैसे लास्ट ये कब लिखा था, 2 years पहले मैंने ये लिखा था। तो इसमें मैंने ये दिखाया था कि इम्पोर्टेंस ऑफ रिस्क रिवॉर्ड इन फाइनेंशियल मार्केट, फाइनेंशियल मार्केट में रिस्क रिवॉर्ड की क्या इम्पोर्टेंस है। जैसे हम ये चार्ट देख रहे हैं यहाँ पे, ये तो येलो कलर का लाइन है ना, ये येलो कलर का लाइन इज ऑफ बिटकॉइन, और ये जो ब्लू कलर का लाइन है ये निफ्टी 50 का चार्ट है। तो ये 2 साल पहले का चार्ट है, और उसमें हमने देखा था, और 2 साल पहले का 1 year का रिटर्न था। तो उसमें हम देख रहे थे कि 1 year के रिटर्न में बिटकॉइन ने देखो कितनी बार आउट परफॉर्म किया था निफ्टी 50 के रिटर्न को, कितनी बार ये ब्लू लाइन से ऊपर था। बट इवेंचुअली जब हमने 1 year का रिटर्न देखा तो बिटकॉइन वॉज जस्ट पॉजिटिव बाय 4%, और निफ्टी 50 जो पॉजिटिव था वो 22% था। तो ये चीजें भी मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो बिटकॉइन जैसी क्रिप्टो करेंसी जैसी जो चीजें हैं उनमें क्या ना बहुत ज्यादा ग्रीड होता है। ग्रीड क्यों होता है, क्योंकि उनमें मोमेंटम बहुत ज्यादा दिखता है। जब सडनली 1 lakh rupees की चीज 2 lakh rupees हो जाएगी ना, लोगों में ग्रीड फैक्टर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो वही चीज मैंने इसमें दिखाने की कोशिश की थी कि इम्पोर्टेंट ये नहीं है कि आप कितना ज्यादा फ्लक्चुएशन दे रहे हो, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि हाँ एट द एंड ऑफ द डे, एट द एंड ऑफ द जितना भी आपका टाइम फ्रेम है उसमें रिटर्न कितना है। तो उसमें मैंने ये दिखाया था कि देखो बिटकॉइन में 1 year में जस्ट 4% का ही रिटर्न है, और निफ्टी 50 ने उसको आउट परफॉर्म करके 22% का रिटर्न दिया था, और वो टाइम पे निफ्टी 50 वॉज जस्ट अराउंड 17,812। बेसिक सी चीज थी, इसमें कुछ ज्यादा मतलब बेसिकली इवेंचुअली यही बताया था कि हाँ 5 years का रिटर्न बिटकॉइन का बहुत ज्यादा था, बट स्टिल इन स्पेसिफिक जो इंस्ट्रूमेंट्स पे एक नॉर्मल इन्वेस्टर को दूर रहना चाहिए। ऑल्दो अभी के पॉइंट अभी देखें तो बिटकॉइन ऑल टाइम हाई पे ही चल रहा है, बट स्टिल मेरी रिकमेंडेशन नहीं रहेगी कि हमारे ग्रुप से कोई भी लोग ज्यादा एम्फेसिस इस पे दे, क्योंकि क्या है ना माइंड डिस्ट्रैक्ट हो जाता है जब आप ऐसी चीजें देखते हैं, और जब आपका ऐसा एक्सपीरियंस होता है कि हाँ इन चीजों में आपने ट्रेड किया या इन्वेस्ट किया फिर आपके रिटर्न पैसा फंस गया ना, तो आपका एक्सपीरियंस एक बैड एक्सपीरियंस जाएगा। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि आप रिस्क रिवॉर्ड देखो किसी भी चीज का। तो एक बेसिक चीज और मैंने शेयर की थी इसमें, एक लास्ट 2 years में क्या हुआ था कि मेटा का स्टॉक बहुत डिक्रीज हुआ था। तो ये मेरा देखोगे आप 2 years पहले मैंने डाला था, ये किसी चीज के लिए नहीं, मैं बस अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए डालता था कि चलो जो मेरा मार्केट में ग्रिप है या जो मैं देख पा रहा हूँ चीजें वो किस तरीके की है। तो मेटा का स्टॉक अराउंड 26% डिक्रीज हुआ था वो पर्टिकुलर टाइम पर, 237 चल रहा था। तो मेरा ये उस टाइम पे विजन था या पर्सपेक्टिव था कि नहीं मेटा फेसबुक का स्टॉक इवेंचुअली ग्रो करेगा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, और 237 के पॉइंट पे मेरा ये था कि नहीं इस स्पेसिफिक कंपनीज पे हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। और एज ए ग्रुप हम लोगों को क्या करना चाहिए कि अगर हम लोगों का पर्सपेक्टिव, अगर हम ग्लोबल मार्केट्स भी देख रहे हैं, अगर हम देख रहे हैं कि कुछ अच्छे स्टॉक्स वहां भी प्रेजेंट है, तो उन स्पेसिफिक कंपनीज को भी हम रिकमेंड कर सकते हैं अपनी पोर्टफोलियोज में। तो वो पॉइंट पे हम देखते हैं कि मेटा का स्टॉक अराउंड 237 पे था, और आज मेटा इज बेसिकली द फेसबुक स्टॉक, आज के पॉइंट पे मैं उसको बाद में देखता हूँ, तो आज मेटा का स्टॉक अराउंड 505 का है। तो ऑल्दो अगर आप इन टर्म्स ऑफ व्यूज देखोगे तो इस पे 228 लोगों ने ही देखा है, कुछ ज्यादा लोगों ने कुछ व्यूज नहीं है, बट स्टिल फॉर माय अंडरस्टैंडिंग मेरे को मार्केट में कितनी अच्छी ग्रिप है और मैं मार्केट का डेटा कितना अच्छा समझ पाता हूँ, मैं ये बेसिक चीजें लिखता रहता हूँ।
और ये चीजें मैंने इसमें हर एक अपने कोरा के इस पे सब कुछ बेसिक बेसिक चीजें लिखी हुई हैं कि कौन से स्पेसिफिक स्टॉक्स में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। और मेरा एम्फेसिस क्या ना, मेरा थोड़ा ये कोरा का बेस थोड़ा आप लोगों को मे बी बोरिंग भी लग सकता है, क्योंकि जो मैंने इसमें एम्फेसिस दिए हैं हमेशा कि कौन से स्पेसिफिक स्टॉक्स में आप इन्वेस्ट करो, वो हमेशा मोस्टली लार्ज कैप स्टॉक्स ही रहे हैं। जैसे कि इस पॉइंट पे, जैसे मैंने एक पॉइंट पे TCS, इंफोसिस, विप्रो, टेक महिंद्रा, हमेशा जब भी कुछ भी मार्केट में करेक्शन आता था या कुछ भी आता था, जो भी डाउनफॉल था, तो मेरा हमेशा पर्सपेक्टिव ये होता था कि हम थोड़े लार्ज कैप स्टॉक्स पे ही इन्वेस्ट करें। लार्ज कैप स्टॉक्स में क्यों इन्वेस्ट करें, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अच्छे रिटर्न्स देखते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट तो ये है कि हम देखते हैं 1 lakh वुड बी इक्वलेंट टू 27 lakh, बस हम अगर अच्छे से होल्ड करके रखें उनको। और ऐसा नहीं है कि हम लोग जो ये इन्वेस्टिंग कर रहे हैं ये हम जस्ट अपने लिए कर रहे हैं, हम इसको आने वाली जनरेशन को भी दे सकते हैं। अगर आप इवेंचुअली थोड़ा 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 क्वालिटी स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जैसे कि इनहेरिट प्रॉपर्टीज होती है, वैसे ही आप स्टॉक्स भी इनहेरिट कर सकते हो अपनी फ्यूचर जनरेशन को। और उस फ्यूचर जनरेशन को इनहेरिट तभी होगी जब वो क्वालिटी जगह पे इन्वेस्टेड होगी। और हाँ, ग्रीड पॉइंट ऑफ व्यू से हमें हमेशा बचना है, कभी भी हमें ऐसी ग्रीड में नहीं आना कि हम 18% तो पर मंथ ही ला सकते हैं, ये सब चीजें नहीं होती, पॉसिबल नहीं है। बहुत सी गलतियां मैंने इसमें की थी अपनी जर्नी के स्टार्टिंग में, 11-12 से मैंने स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग स्टार्ट की थी, इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आते आते भी मैंने बहुत लॉसेस किए, एंड देन पोस्ट ग्रेजुएशन फ्रॉम NISM करके, एंड देन लास्ट 2-3 years में कौन ट्रेडिंग कंपनी में काम करके, फिर मेरे को पता चला कि रिस्क मैनेजमेंट और छोटे छोटे प्रॉफिट्स की कितनी इंपॉर्टेंस है। तो मेरा सजेशन हमेशा अपने ग्रुप मेंबर्स को यही रहेगा कि कभी भी ग्रीड में मत आओ। आपको लग रहा है कि अभी के पॉइंट पे हमने रैली मिस कर दी है स्मॉल कैप स्टॉक्स ने, तो एक एक साल रहेगी, बहुत सी अपॉर्चुनिटीज आएगी, इसलिए अपने रिस्क रिवॉर्ड को फेवरेबल रख के हमेशा क्वालिटी प्रोडक्ट्स में ही इन्वेस्ट करो। तो अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट में, सीएल ऑन द बेसिस ऑफ एडजेसेंट क्लोजिंग। अगर आपके माइंड में कोई स्पेसिफिक स्टॉक है जो आप चाहते हैं जिसकी एनालिसिस करें, या कोई पोर्टफोलियो चाहते हैं आप 3-5 स्टॉक्स की जिसमें ऑलिप्लेक्स डालना है, ओके, सर आप एक काम कर सकते हैं, आप सारे जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं अभी, आप प्लीज वो ना आप कमेंट्स में डाल दीजिए, हर एक पार्टिसिपेंट्स 2-2 स्टॉक डाल दीजिए, मैं अकॉर्डिंगली सबके स्टॉक्स को एनालाइज कर दूंगा ऑन द बेसिस ऑफ CAGR, और हम उसको वही CAGR को 7-10-20 साल के पर्सपेक्टिव से फिर देखेंगे कितना पैसा कहां बना होता। तो आप कमेंट्स में डाल दीजिए यहाँ पे जो भी आपका स्टॉक है प्लीज। तो मैं ओके सर, पॉलीप्लेक्स और इंडियन ऑयल, ठीक है सर, जस्ट पॉलीप्लेक्स में तो नेगेटिव ही दिए होंगे, चेक आउट करते हैं इसको। रेट आप टाइम फ्रेम बता दो मेरे को, 2017 से चलेगा 17 बहुत लॉजिकल टाइम फ्रेम है, ठीक है 19 भी कर सकते हैं वैसे, 17-19 पर प्री कोविड, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अदरवाइज लेसन नहीं ड्रॉ होंगे, अगर कोविड के बाद करोगे ना तो पूरा आपका मैथमेटिक गलत है एक्चुअली। तो बिल्कुल ये चीज सर आपने बहुत इम्पोर्टेंट कही कि ये चीजें बहुत इम्पोर्टेंट होती है कि आप जो टाइम फ्रेम है ना वो कौन सा सिलेक्ट कर रहे हैं। अब आप पूरे कोविड के ड्रॉडाउन के नीचे से सिलेक्ट करोगे ना टाइम फ्रेम, और फिर अभी का टाइम फ्रेम देखोगे तो रिटर्न बहुत अच्छे लगेंगे। तो वो चीज इम्पोर्टेंट, वो बेवकूफ बनाने और बनने वाली बात है, राइट। तो पॉलीप्लेक्स का सर रिटर्न लास्ट 2017 से लेकर अब तक 20% का रिटर्न है, बहुत ही अच्छा रिटर्न है।
अब मेरा पॉइंट ये है, सवाल ये है कि एवरी हर कोई आदमी ये कह रहा है कि पॉलीप्लेक्स मतलब अंडर परफॉर्म, बट अगर पॉलीप्लेक्स किसी ने 2015 16 17 में भी लिया है एंड उसने पीक भी देख के उसके अंदर बहुत पेशेंस थी और उसने इसको नीचे भी आने दिया 800 रुपए पे, तभी भी रिटर्न ठीक है, बहुत अच्छा रिटर्न है। वही है सर, पेशेंस जो होते हैं ना सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर आप इस पीरियड में, इसका टॉप पता कितना है, इस पीरियड में इसका टॉप 2000 पे है, 2000 समथिंग है, चेक कर लेते हैं एक बार। आप देखो, हम अगर लास्ट मैक्सिमम से देखते हैं तो पॉलीप्लेक्स की जर्नी अगर हम 17 से भी अगर हम बहुत ही 99 से देखें तो 4 रुपए की है, तो यहाँ पे किसी ने पिक किया होगा वो तो छोड़ ही दो, मतलब इतनी होल्डिंग वो छोड़ो, वो क्रिएटिव जीनियस ही है। बट स्टिल 2017 से भी अगर हम देखते हैं, सपोज ये 2017 का पीरियड आ गया राइट, तो बहुत ही अच्छा रिटर्न है, 172-133% का रिटर्न है। और पीक क्या है इसका, पीक देना क्या प्राइस है, 2000 है ना, पीक का प्राइस है इसका अराउंड 2609। ओके, जितेंद्र सर ने कोई हाथ रेज किया उनका क्वेश्चन, राइट सर, सर प्लीज आप क्वेश्चन अपना बता दीजिए। हाँ जितेंद्र सर, आप क्वेश्चन अपना रेज कीजिए प्लीज। आई थिंक उनसे उन्होंने शायद अनम्यूट नहीं किया होगा। हाँ, अनम्यूट नहीं किया होगा, तो आप अनम्यूट कर लीजिए सर। तो म्यूट है सर का चैनल, सर तू अनम्यूट करना सर, तू अनम्यूट मेरे एंड से तो नहीं होगा सर, माइक का जो सिंबल है सर उसको क्लिक कीजिए, आवाज नहीं दे रही आपकी, आवाज सुनाई नहीं दे रही है। ओए वंस, तुम नहीं इनको अनम्यूट कर सकते क्या एज अ कंट्रोलर ऑफ दी? मेरे एंड से तो नहीं होगा, वो अपने एंड से ही करेंगे ना म्यूट, क्योंकि वो सबसे वो क्योंकि उनका कंट्रोल रहेगा उस चीज पे, टाइप ही कर देना मैसेज। हाँ सर, टाइप कर लीजिए मैसेज, चलेगा वो भी। So, अगर हम पॉलीप्लेक्स पे एक बार देख लेते हैं, थोड़ा करो कंटिन्यू करो तब तक तुम, जब तक तो अभी सर ने जैसे पॉलीप्लेक्स का एक चीज दिया ही है, तो हम पॉलीप्लेक्स में थोड़ा सा हमने इसका पुराना चार्ट भी देख लिया, तो थोड़ा इसको ना हम सीजीआर रिटर्न कर लेंगे। पॉलीप्लेक्स बहुत इंटरेस्टिंग स्टॉक है, ये साइक्लिकल है और बिल्कुल बॉटम ऑफ साइकिल पे बैठा हुआ है। नहीं बिल्कुल, एक काम करते ना, इसको पूरा देखते हैं लास्ट कितना रिटर्न है, अलग वीडियो बनाना पॉलीप्लेक्स का वीडियो, बहुत हिट हो जाएगा, हम एनालिसिस फुल ऑन करते हैं एनालिसिस को। क्या है ना, कोई डेटा, इट्स ऑल अबाउट कि डेटा को आप किस तरीके से चेकआउट कर सकते हैं, और यही स्पेसिफिक डेटा जो होता है ना इन्हीं में मैजिक होता है। अब देखो, 4-4.5 रुपए का स्टॉक इज इक्विवेलेंट टू 869, बट स्टिल अगर हम सीएजीआर पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे वो बहुत ज्यादा नहीं आया। ये बेसिक चीजें ना बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि इन टर्म्स ऑफ सीएजीआर कितना रहा होगा वो 99 से, सपोज हम देख रहे हैं इसको, ये स्टॉक को 99 में 4.5 था, ठीक है। इनिशियल वैल्यू इनकी थी, इसकी थी फ्लेक्स की अराउंड कितनी 4.5 नहीं आता यहाँ पे, चलो इसको हम करते हैं यहाँ से लेते हैं फिर, ठीक है 6 रुपीज ले लेते हैं इसको, यस 6 रुपीज, 7 रुपीज लेते हैं, 7 रुपीज, और अभी के पॉइंट पे 2000 से लेकर अभी तक 869 और 24 इयर्स हो गया। तो देखो सर, बेसिकली ये रिटर्न भी अराउंड 22.25% ही आ रहा है। 7 रुपए की चीज 869 हो गई इन टर्म्स ऑफ 24 इयर्स, वो 22.25% का ही रिटर्न है। यानी ऐसे बहुत सी स्टॉक्स हैं जिन्होंने इतना रिटर्न दिया, तो यहाँ पे हम लोगों को एक कंसेप्ट हमेशा देखो, सीएजीआर कहने को तो एक बेसिक कंसेप्ट लगता है,
लेकिन जब हम पावर ऑफ कंपाउंडिंग को देखते हैं ये बहुत ही अमेजिंग रहती है चीजें। नहीं नहीं आप कह रहे थे पावर ऑफ कंपाउंडिंग क्या है, पावर ऑफ कंपाउंडिंग ये है कि अगर आप CAGR ऑफ 20 जो कोई कहेगा क्या यार 20% का रिटर्न दिया है, बट आप उसका परसेंटेज में निकालोगे ना एंड डिपेंडिंग अपॉन CAGR इज फॉर हाउ मेनी इयर्स, सो लॉन्गर द नंबर ऑफ इयर्स बिगर इज द परसेंटेज, राइट? तो एब्सोल्यूट रिटर्न बहुत ज्यादा होगा। एब्सोल्यूट रिटर्न हम वही देख रहे हैं ना 19,000% का है, जब हम इन टर्म्स ऑफ उसको परसेंटेज कैलकुलेट कर रहे हैं वो यहाँ दिखा रहा है कि 19,000, ये चीज को देख के लोग बहुत अमेज हो जाते हैं। लेकिन जब आप उनको बोलोगे ना आपको क्या फोकस करना है 20% के CAGR पे हम फोकस करेंगे, वो बता नहीं था। तो वो चीज सबसे इम्पोर्टेंट है कि चीजें ना फैंसी नहीं लगनी, बोरिंग लगनी चाहिए। बोरिंग लगेगी तभी वो रिटर्न देगी, क्योंकि हम फैंसी चीजों के पीछे जितना जितना भागेंगे ना वो क्या होते जाएगा, वो हमें उतना रिस्क देती जाएगी, वो एक गलत कंसेप्ट हो जाएगा। तो यही है, ये चीजें हमें बार बार इन चीजों को क्या ना अपने माइंड पे बिठाना भी इम्पोर्टेंट है। जब हम, क्योंकि हमने अपने माइंड में हमेशा क्या फैंसी चीजें ही बिठाई हैं कि अभी के पॉइंट ऑफ व्यू में जैसे PSU स्टॉक्स, इंडियन ऑयल का लगाना जरा, इंडियन ऑयल का दो तरीके से लगाना, वन इज विदाउट मतलब डिविडेंड, वन इज विद डिविडेंड। ठीक है, ये जो, हाँ एक मिनट में चेकआउट कर लेता हूँ इस वाले में क्या था, बिकॉज इंडियन ऑयल एक इम्पोर्टेंट स्टॉक है। हाँ, इंडियन ऑयल का जो इस वाले स्पेसिफिक में लग रहा है ना, ये विद डिविडेंड एडजस्ट होके होगा, क्योंकि ये एडजस्टेड क्लोजिंग है। ठीक है, ठीक है, एक्चुअल रिटर्न है आपको पता, इंक्लूडिंग डिविडेंड ना, चल मान लिया इंक्लूडिंग डिविडेंड होगा। ठीक है, तो इंक्लूडिंग बोनस, इंक्लूडिंग स्प्लिट, इंक्लूडिंग राइट होता है क्या? नहीं, इट्स इंक्लूडिंग एवरीथिंग, जो एडजस्टेड क्लोजिंग है ना, राइट? या एडजस्टेड क्लोजिंग इंक्लूडेड एवरीथिंग होता है, ऑल कॉर्पोरेट डेवलपमेंट, सब कुछ, सब कुछ, हर एक चीज। ठीक है, ठीक है, तो IOC का कैलकुलेट करते हैं हम, 2017 मैंने भी इसी वीक में IOC लिया है फर्स्ट टाइम। डीलिस्टेड कहाँ रहा है एक में? IOC का पोटेंशियल बहुत अच्छा है और इस टाइम पे मतलब स्टॉक डबल हो सकता है, है ना? हाँ, IOC अच्छा स्टॉक है अभी के टाइम के हिसाब से, डिविडेंड भी ठीक देता है। IOC यहाँ होगा, IOC का रिटर्न अराउंड 14.88% था, इंक्लूडिंग डिविडेंड, है ना? राइट, इंक्लूडिंग डिविडेंड सब कुछ, अभी ज्यादा भी नहीं है, मतलब बहुत ज्यादा नहीं है, बट ठीक है सर, मतलब 14% इज आल्सो ओके, कि 14% 14.88% है। अरे एक इंटरेस्टिंग स्टॉक लेना हिंदुस्तान यूनिलीवर, बिल्कुल वो तो है ही। इनफैक्ट यहां पे भी हमने अगर 2017 से एनालिसिस करने, यहां पे निकलेगा हिंदुस्तान यूनिलीवर भी होगा। एक मिनट, जस्ट वन मिनट हिंदुस्तान यूनिलीवर, इनफैक्ट सर मेरे को ऐसा लग रहा है अभी के पॉइंट पे बहुत अच्छा स्टॉक है, कंपैरेटिवली मार्केट जिस तरीके से ग्रो की है ना, यूनिलीवर दे ही नहीं रहा यार, हिंदुस्तान यूनिलीवर ने कहां रिटर्न दिए? राइट, हिंदुस्तान यूनिलीवर ने अभी रिटर्न नहीं दिए, लेकिन जब मार्केट पूरी क्रैश हो गई थी कोविड टाइम में, तब उसका रिटर्न अराउंड ऑल टाइम हाई था। हिंदुस्तान यूनिलीवर का भी रिटर्न देखो सर अराउंड 17.9% है, तो इक्विवेलेंट टू 18% रिटर्न है, तो बुरा वो भी नहीं है, क्योंकि वो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, डिविडेंड देता रहता है, वही बात है ना, डिविडेंड इसका कितना, एक बार चेकआउट करते हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर का, 1.5% का, ज्यादा भी नहीं है। तो इन टर्म्स ऑफ डिविडेंड यील्ड जो है 1.66% है, 1.6 अच्छा है, डिविडेंड है अच्छा है, अच्छी चीज है, और 17.99% ये ऐसा स्टॉक है ना कि ये आपको पता है कि चलो अगर आपके स्टॉक पोर्टफोलियो में एक साल चला भी नहीं या दो साल नहीं चला तो ये इसमें कोई खराबी नहीं है, ये जिस दिन भी चलेगा ना ये चलेगा, इवेंचुअली ये चीज चलने वाली है। नहीं, मैंने रखा है इसको बिकॉज ये क्या है, ऐसे स्टॉक जो होते हैं ना ये पोर्टफोलियो को बैलेंस बहुत करते हैं, राइट? तो ये... एक चीज सर, मैंने एक और आंसर लिखा था इसमें, पेशेंस इज द, मतलब पेशेंस इज द की टू सक्सेस इन फाइनेंशियल मार्केट्स। तो पेशेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक चीज थी कि जो
इसका स्टॉक था अपना, ये देखो, ये मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ, मैंने 3 साल पहले आंसर लिखा था इसका। ये रिलायंस का स्पेसिफिक चार्ट है, तब इसकी मार्केट कैप अराउंड 15.25 ट्रिलियन ही थी। तो ये एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम था 2007 से लेकर 5 मई 2017। तो ये टाइम फ्रेम में आप देखोगे रिलायंस का रिटर्न नेगेटिव 1.55% था, मतलब बहुत टाइम तक रिलायंस ने भी कंसोलिडेट किया। बट नहीं, वही हुल भी मुझे लगता है कंसोलिडेशन में ही चल रहा है। हाँ बिल्कुल, तो ये ऐसे स्टॉक्स है ना, इनमें इनको तो आप जज नहीं कर सकते कि हाँ ये अभी के पॉइंट पे परफॉर्म ही नहीं किए, ये करेंगे ही नहीं। तभी जरूरी इम्पोर्टेंट ये रह जाता है कि ऐसी जरूरी नहीं कि हमें अपने 100% पोर्टफोलियो एचयूएल में ही डालना है। चलो ठीक है, दूसरों के स्टॉक ले लेंगे, डालोगे वो ठीक है, क्योंकि कंसोलिडेशन किस फेज में कहाँ आ रही है वो नहीं पता हमें। ठीक है, तो ये आगे एचयूएल का रिटर्न। और कोई हमारे कमेंट्स में आ गया, रिटर्न पॉलीप्लेक्स आईओसी हो गया और एचयूएल हमने देख लिया। ठीक है, ठीक है, तो अभी हम जा रहे थे CAGR based on adjacent। और सबसे इम्पोर्टेंट एंड में जो हमने इस चीज को निकाला है कि कभी भी हम अपना पोर्टफोलियो निकालते हैं, ये पोर्टफोलियो मैनेजमेंट स्टॉक स्पेसिफिक, जब भी हम कभी भी अपना पोर्टफोलियो बनाते हैं तो हम कभी भी उसको एक स्टॉक में तो बनाएंगे नहीं, हम लोग कोशिश करेंगे कि उसमें 5 से 10 स्टॉक तो मिनिमम 10 से 12 स्टॉक हो। लेकिन इस स्पेसिफिक जो यहाँ पे हम लोगों ने ये शोकेस करने की कोशिश की है कि अगर आप टॉप के 5 कंपनीज में भी इन्वेस्ट करते हो या टॉप की 5 या 6 कंपनी में भी इन्वेस्ट करते हो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से और उसको बस रहने देते हो, ज्यादा उसमें छेड़खानी नहीं करते, तो उसमें कैसे कैसे रिटर्न आते हैं, तो उस चीज को हम इधर देखते हैं। ऑल दो बाद में आप इसी कोड में जो कंपनी आप चाहो, जिस कंपनी का बैकडाउन पे देखना चाहो कि अगर मैंने इसमें 10% डाला होता ये स्टॉक में, किसी दूसरे स्टॉक में 20% डाला होता, वो चीज भी हम कर सकते हैं। तो इसी चीज को हम एक बार अब रन करते हैं। एक मिनट बस मेरे को दे दो। तो अर्जुन सबसे इम्पोर्टेंट, तो थैंक यू सो मच, ये आपने क्वेश्चन रेज किया, अच्छी बात है, बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। देखो अभी के पॉइंट पे मार्केट बहुत ओवर वैल्यूड तो नहीं कहूंगा मैं इंडियन इकोनॉमी के हिसाब से, बट स्टिल मार्केट थोड़े पेस में हाई है, अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं। तो इस पॉइंट पे अगर आपको देखना है तो कुछ ऐसे लार्ज कैप स्टॉक्स देखो जहां पे आउट परफॉर्मेंस इतना नहीं आया है और आपको पता है कि फंडामेंटली वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो मैं नाम भी ले लेता हूँ कुछ स्टॉक्स के, आप HDFC बैंक जैसे स्टॉक देख सकते हो, ITC जैसे स्टॉक देख सकते हो, हिंदुस्तान यूनिलीवर जैसे स्टॉक्स देख सकते हो, जो कि इस पूरी जो मार्केट में अभी रैली आई है उसमें उसने इतना ज्यादा परफॉर्म नहीं किया है। बट ये कुछ ऐसे स्टॉक्स है, राइट, एशियन पेंट भी ऐसा कोई ऐसा स्टॉक है जो आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से देख सकते हो, क्योंकि अभी के पॉइंट पे अगर आप देखोगे ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करोगे जैसे PSU बैंक्स, जैसे यूको बैंक हो गया या कोई दूसरा यस बैंक हो गया, जो ऑलरेडी अभी थोड़ा मार्केट में चल चुके हैं और उनमें क्या है ना वॉलिटिलिटी फैक्टर बहुत ज्यादा होता है, तो उधर आपका रिस्क थोड़ा ज्यादा बढ़ जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई स्टॉक बुरा है या क्या है, मेरा अपना पर्सपेक्टिव ये है मार्केट में कि मैं चेंज नहीं करता रिटर्न स्पेसिफिक शॉर्ट टर्म में, क्योंकि मुझे पता है कि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से ही जो भी रिटर्न आने हैं वो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हमें देखने हैं। तो अभी के पॉइंट पे आप लार्ज कैप स्टॉक्स पे ही थोड़ा फोकस करो, स्मॉल कैप और मिड कैप को थोड़ा अवॉइड करो। अगर मार्केट में करेक्शन आता है तो अकॉर्डिंग टू बीटा फैक्टर वहां पे बहुत ज्यादा करेक्शन आ सकता है, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है, डेटा को देखते जाओ बार बार, क्योंकि ये चीजें बार बार मैं कहता हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जब मार्केट में बुल रन चल रहा होता है ना तो सबको बहुत अच्छा लग रहा होता है रिटर्न्स पोर्टफोलियो देखना,
तो पोर्टफोलियो से प्रॉफिट बुक करो और उसको थोड़ा स्विच करो लार्ज कैप की ओर। इस पॉइंट पे सबसे इम्पोर्टेंट वही है, क्योंकि जब मार्केट में करेक्शन आएगा ना तब पता नहीं चलेगा। 2008 में जब मार्केट में करेक्शन आना शुरू हुआ तो उससे पहले 2008 पे मार्केट ने अपना पीक टच किया था, देन उसके बाद करेक्शन आया। कोविड में भी मार्केट अपने पीक में था, किसी को पता नहीं था कि अनसर्टेनिटी इतनी आएगी। ऑल्दो मुझे नहीं लगता कि अभी कोई अनसर्टेनिटी की चीज है, बट स्टिल अपने पोर्टफोलियो को बैलेंस करना सबसे इम्पोर्टेंट है। तो उस पॉइंट से मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, अभी लार्ज स्टॉक क्या करो। और कोई क्वेश्चन सर तो प्लीज थोड़ा इस पॉइंट पे हम कोशिश करते हैं उसी चीज पे लेके जाए, थोड़ा कम्युनिकेशन प्रोसेस आपस में होते रहे ज्यादा बेटर रहेगा। एट करंट लेवल समवन, ठीक है अर्जुन का हो गया। अर्जुन आपने लास्ट टाइम थे क्या आप? अगर आप अपना इंट्रोडक्शन भी देना चाहें तो प्लीज दे सकते हैं। तो आप कम्युनिकेट कर सकते हैं अर्जुन। नमस्कार, नमस्कार, यस सर, नमस्कार। आई एम वर्किंग फॉर आईआई कंपनी एंड आई एम डूइंग साइबर सिक्योरिटी। ग्रेट सर। सो फाइनेंशियल आई हैव बीन इन लॉन्ग टाइम अबाउट 2013. I used to be a speaker, but I have never concentrated trading so far. आपके नाम से ऐसा मतलब अर्जुन ना एकदम अभी आप 28-29 के होंगे। सर वो ये कम्युनिकेट वो क्या ना कि आपका क्या विजन है खुद का भी मार्केट पर्सपेक्टिव से अभी इस टाइम पे, जो आप आपका म्यूचुअल फंड्स में कैसा? बहुत अच्छा है कि आप म्यूचुअल फंड्स के थ्रू भी अगर जाते हैं, दैट इज आल्सो वेरी गुड वे। ज्यादा So you don't lose. You get a one rating of 18, 17, 20%, but you don't lose over the period of time. Right. So people have actions and we can't have a crore of the old market. Right. And people have to lose the power of the compound. They are very used. Jo main humne bolta tha, had been in our market, kya tha, hello, yo, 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 Right. The sooner the low, we start at the age of 20, 21. So, right. 35, I can't know, but I don't even really think of your lifetime, till the end. Right. That's what happened. That is what I feel. Power, power, right, power, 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 power. And patience. Right, sir. Both lines are like my health. And then 50 degrees. Great, sir. Then 123. But then in the last, I think, 2009, 10, 15, 16, राइट। मैंने अभी अपने शोकेस भी किया था सर, आप अगर खास कर उस टाइम आई साथ उसका कर रहे राइट। इवन दो
SBI ने भी बहुत कंसोलिडेट किया, ये रैली इस पर आके 700 तक गया, नहीं तो वो 400 339 340 के आगे जाता ही नहीं था। तो 2007 और अभी के पॉइंट पे सबसे इम्पोर्टेंट हमें ये भी देखना है कि जैसे कि जो अभी सिनेरियो चल रहा है, स्मॉल कैप जो चल रहे हैं, बहुत छोटे माइक्रो स्मॉल कैप भी चल रहे हैं, वो एक पॉइंट पे 2007-8 में कुछ ऐसे स्टॉक्स, हाँ कुछ ऐसे स्टॉक्स थे इनफैक्ट अभी जो अब जाके अपने पीक पे वापस आए, जैसे GMR इंफ्रास्ट्रक्चर हम देखते थे तब, तो वो पॉइंट राइट। और उसके बाद नहीं, अब GMR 2007 में जो हाई मारा था, अब 2024 में वापस उस लेवल पे आया। इनफैक्ट कुछ बड़े बड़े स्टॉक्स भी ऐसे जो स्पेसिफिक चलो चीजें हुई थी, जैसे DLF जैसे स्टॉक्स भी, उसमें तो यूनिटेक भी एक टाइम पे बहुत बड़ा स्टॉक था, तो वैनिश ही हो गया। और बट अभी के पॉइंट पे भी हम देखें तो यूनिटेक के स्टॉक ने भी लास्ट वन ईयर में 700% का रिटर्न दिया, जबकि वो फंडामेंटली कुछ नहीं है, वैनिश है कंपनी। तो You go to Las Vegas and stay a gambler, but you should be ready to lose 100% make me right. Right. Oh, आदमी को अपने पैर देखना है कि मैं वो करना चाहता हूँ क्योंकि right. Even I will be again next month. तो ये मैं एक स्पेसिफिक चार्ट यूनिटेक का मैं दिखा रहा हूँ, जो कि अभी हम देख रहे हैं 703% रिटर्न है लास्ट वन ईयर में, बट फंडामेंटली मेरे हिसाब से तो कंपनी जीरो है। अगर आप इसका लॉन्ग टाइम का चार्ट देखोगे, ये एक पॉइंट पे ये स्टॉक था अराउंड 2007 की जो बात कर रहे थे, 519 रुपीज से ये एक रुपए तक भी आया, 20.47 इनफैक्ट। तो बात वही है, जब मेजर बुल रन चल रहा होता है ना, तो ऐसी ऐसी स्टॉक्स चल जाते हैं ना जहां पे हमें गलती नहीं करनी है, उसमें घुस के अपना पैसा वैनिश करने की कोशिश नहीं करनी है, तो वहां पे एकदम पेशेंस रख के जो हमें हमें देखना है, जो सिंपल CAGR कहां हमें 18-20% 20-25 सालों में जो ब्लू चिप कंपनीज ने दिया है वहीं पे जाना। और अगर ग्रीड करनी भी है तो अपने स्टॉक पोर्टफोलियो का बहुत सा छोटा सा पार्ट उसमें लो। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का हम एक स्पेसिफिक हमने जो रिटर्न निकाले वो दिखा देता हूँ आपको, छोटा सा इसको हम ओवर द एंड कर देते हैं। पोर्टफोलियो मान लो सर ने 2017 से ही कह रहे थे, तो उधर से ही ले लेते हैं हम, 2017 से लेकर अब तक के रिटर्न्स देखते हैं इन टर्म्स ऑफ CAGR या ड्रॉडाउन क्या आए होंगे वो। तो 2024 03 तो इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम टॉप 5 कंपनीज ले रहे हैं इंडिया की, रिलायंस इंडस्ट्रीज हो गई, TCS हो गई, SBI इन टर्म्स ऑफ PSU बैंक हो गई, और इंफोसिस होगी, और ITC हो गई। तो हमने ये इंडिया की टॉप 10 कंपनीज का सेग्रीगेशन निकाला, और हम इसको एलोकेशन वेट हम पोर्टफोलियो में कितना देते हैं, सपोज ये 5 कंपनीज है, सबको ना हम 0.22% यानी 20% सब में डाल देते हैं, तो हम देखेंगे कि रिटर्न कैसे रहेंगे पोर्टफोलियो के। ये आप अकॉर्डिंगली कोई भी स्टॉक के सब देख सकते हो, बाद में हम छोटे स्टॉक्स भी डाल सकते हैं इसमें, बट अभी के पॉइंट पे हम जो हमारा मेन एजेंडा है कि बस लार्ज कैप और सब में लगा के आप रख दो, वो रिटर्न देंगे आपको। तो 2017 से अब तक का इसका पूरा कर्व निकालते हैं कि कैसा रहा। ठीक है, तो CAGR रिटर्न अगर हम देखें, बेसिक कुछ नहीं, हमें कुछ एनालिसिस नहीं करनी है, कुछ मार्केट में ज्यादा गेम नहीं देखना है, कुछ भी, बस टॉप कंपनीज में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो भी आपका 2017 से लेकर अब तक 290% का एब्सोल्यूट रिटर्न होता, जो कि इन टर्म्स ऑफ CAGR वुड बी
20.9% स्टिल अगर आप देखोगे इन बड़ी कंपनियों में भी पैसा लगा के आपको तैयार रहना कि मार्केट में करेक्शन तो आते ही हैं, चाहे उसमें वो रिलायंस हो या कोई भी TCS, SBI, इन सब कंपनीज में भी हम देख रहे हैं कि जब इन सब कंपनीज का भी हमने पोर्टफोलियो बनाया तब भी हमारी स्टॉक्स में अराउंड 33% का 33.75% का ड्रॉडाउन आया, और वो ड्रॉडाउन कौन से टाइम पे था, दैट वॉज द कोविड टाइम फ्रेम। ये पूरा कर्व आप देख सकते हो, ये कर्व इस तरीके से परफॉर्म किया आपके पोर्टफोलियो ने जब आपने एलोकेशन 20-20% इन पांच स्टॉक्स पे लिया। अब हम इसी चीज को परमुटेशन कॉम्बिनेशन करके अगर हम देखते हैं कि किसी स्टॉक ने ज्यादा अच्छा परफॉर्म किया या कुछ किया, जो भी आपको शोकेस करते हैं मीडिया में या रील्स में, वो क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एलोकेशन जो स्टॉक ने ज्यादा परफॉर्म किया उसमें एलोकेशन बढ़ा देंगे और फिर दिखा देंगे। तो हम डेटा स्पेसिफिक तो बहुत कुछ चीजें दिखा सकते हैं और एन नंबर ऑफ चीजें कर सकते हैं, बट इम्पोर्टेंट सबसे ज्यादा ये है कि प्रैक्टिकलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से जो पॉसिबल है ना वही चीजें दिखाए, ताकि एग्जीक्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से वो चीजें बहुत इजी हो और करने में भी इजी हो और सच में हम रिटर्न बना पाए। ये नहीं खाली कि हम बोल रहे हैं ऐसा हो गया वैसा हो गया, रिटर्न हमारे लॉन्ग टर्म पॉइंट से सच में कैसे बन सकते हैं वो सिंपल एंड सॉर्टेड चीजें और पेशेंस रख के बन सकते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि बहुत अच्छी कंपनीज में सिंपल सी, हमने कुछ ज्यादा हिडन जेम्स नहीं लिए, बेसिक कंपनीज भी ली तो भी हमारा रिटर्न बहुत अच्छा आया। तो इस चीज को इस यहाँ पे इन स्लाइड को मैं एंड करता हूँ अपने सेशन को। अब हम क्वेश्चन आंसर सेशन रखते हैं क्योंकि वो ज्यादा बेटर रहता है, क्वेश्चन आंसर सेशन में हमारे डाउट ज्यादा क्लियर होते हैं, तो वो चीज हम स्टार्ट कर लेते हैं और उस पे ही हम आते हैं। प्लीज आपके कोई भी क्वेश्चन है किसी के भी आप पूछे, हम उस पे आते हैं। कपिल सर कोई क्वेश्चन या किसी का भी कोई भी क्वेश्चन? तो सर क्या क्या एस्ट्रोलॉजी पढ़ते हैं स्टॉक मार्केट things will move on like that. Saturn का movement आप बोलते हो ना क्या change हो रहा है? Saturn का हो रहा है, केतु का हो रहा है. So because year is governed by Rahu. तो इसलिए जब वो दोनों होते हैं तो छाया में ही रहते हैं. तो you will see all of a sudden things happening which cannot be envisaged. And वो हमने past में भी देखा है, COVID के time में भी देखा था, किसी ने पढ़ा नहीं था, उस time भी लिखा गया था कि there will It can make their fortunes. मैं आपको एक बात बताऊंगा. I had a meeting with Mr. Raja, who was once upon a like owner of Satyam. Yes. So it was 2007, if I remember correctly. So we were in Hyderabad, and Damodar Reddy was IT minister in his cabin. He came and met. After 3 days, they वो सारा उसका जो issue हुआ, that happened. And stock came crashing down to 25-30 rupees, then 16, then it came to 4 rupees. We had a friend in Delhi who was working for this Ernst & Young. So he was a consultant also. He sold his house in Gurgaon for 70-80 lakh rupees. I said, what's going on? I said, I have to take 4 rupees.
and he invested something like 2.5-3 crores into that and purchased. And today he must be about 50 crores. And he cleared the job that very time. So it is a trader's market right now. If people take right decision, luck can favor them. Right, sir. सर ने बहुत ही सही अच्छा व्यू बताया इसका सत्यम का भी. देन इवेंचुअली वो टेक महिंद्रा में मर्ज हो गया था, मतलब सबके लिए वही होता ना कि हम लोग ने समझ सको तू बेवकूफ हो गया, पागल हो गया, लाइक यू आर रुइनिंग योर होल लाइफ, यू आर सेलिंग योर एंसेस्ट्रल हाउस, योर ओन हाउस एंड ही सेड आई हैव टू डू इट एंड ही वाज द कंसल्टेंट फॉर अ लॉन्ग टाइम फॉर देम सो मे बी ही हैड दैट सेंस कि दिस हैज दिस कैन नॉट गो फर्दर नाउ इट हैज टू कम अप. So he risked. So that is a gamble. वो तो gamble है. और अभी market वैसी है. Those who have some money in trading, they can trade very well. It will be like good spikes coming up. Sir, आपका खुद का experience कैसा है trading का? आप करते हैं? कौन से planets और कौन सी combination एक trader को मतलब help करते हैं? Like इसके birth chart में क्या होगा जो अच्छा trade? बहुत सारी चीजें होती है, ऐसा कुछ नहीं होता. It cannot be one or two things. It is a deep science. अगर उतना इजीली होता तो फिर तो सारे कर लेते. ये तो मेरे को लगता है मार्केट डेटा के हिसाब से यू हैव टू मेक अ 360 डिग्री जिसकी मैथ सच्ची होगी. 360 डिग्री पे अगर वो देख लेगा प्लैनेटरी मोमेंट ऑफ एवरी डिग्री देन ही कैन मेक इट. बट इट इज नॉट लाइक वो जो जनरल आजकल यूट्यूब में बाकी सब जगह आता, दैट इज लाइक प्रीटी जनरिक. इट कैन नॉट बी स्पेसिफिक. At times there are people with twins होंगे बहुत सारे. आप और अपनी लाइफ में देखना, there will be twins born and जब आप twins को देखोगे, one will be prosperous in life, other one will be struggling. But दोनों twins हैं. Yes. और difference होता है 2-3 minutes का hardly. और that makes huge difference. So it is a vast. People who have very good knowledge and very good mathematics about it, they can really read it well. But yeah, it is not that generic. In general, we see this, that doesn't help. The mera wo thought that doesn't help. Aapka margdarshan ho jata hai. The rest aapko hi khud mare bagair swarg nahi milta. So we have to do that. And then we can. Yes. थैंक यू सो मच सर इस नॉलेज के लिए. भी ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है एक्चुअली. देखो मार्केट्स में भी यही चीज है, साइकोलॉजिकल फैक्टर इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर मुझे लगता है डिसीजन मेकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से. क्योंकि कोई पॉइंट पे जब कोविड था या 2008 रिसेशन चल रहा था, तब साइकोलॉजिकल माइंडसेट से जो लोग स्ट्रांग थे वही पैसा डाल पाए और वही एक्चुअली में कमा पाए. क्योंकि अभी तो सबका माइंडसेट, अभी तो क्या है, जब चीजें अच्छी होती है ना तब सबका माइंडसेट सही रहता है, लेकिन जब अनसर्टेनिटी होती है तभी डिसीजन मेकिंग होती है एक्चुअल. एब्सोल्युटली. तो आई होप सबका आज का सेशन भी अच्छा ही था. कम्युनिकेट सर ने भी अच्छा कंट्रीब्यूट किया. तो आई होप हम क्लोज कर सकते हैं, और अगर कोई और भी अपना थोड़ा कंट्रीब्यूशन देना चाहे तो प्लीज दे सकते हैं. आई थिंक क्लोज कर लेते हैं, इसको अपलोड कर देना यार. बिल्कुल डेफिनेटली, ये टाइम में सेम जैसा भी है जिस तरीके का भी हम इसको अपलोड करते हैं. हां इसको अपलोड करो यार, अच्छा तो है. एंड बाद में क्रॉप करते रहना. बिल्कुल. ओके तो थैंक यू सो मच. ओके थैंक यू जी, गॉड ब्लेस यू ऑल. थैंक यू सर. ओके. अच्छा.